नमस्कार दोस्तों, रेलवे ने अभी अभी ऐलान किया है फ्रेंड्स। जिस भी कैंडिडेट ने असिस्टेंट लोको पायलट के फॉर्म भरे थे और जिस जो भी इसका टेस्ट देकर आया हुआ है फ्रेंड्स, तो वो जिस भी कैंडिडेट ने मान लो कि जिसने चंडीगढ़ जोन का जो फिलअप किया था फॉर्म भरते टाइम, अगर उसकी जो मेरिट लिस्ट है वो आपकी 50 नंबर से ज़्यादा के जो कैंडिडेट हैं वे ही सिलेक्ट हुए हैं फ्रेंड्स, तो आप अब इसको कैटेगरी आप अपना जो जोन है जो एरिया है उसको चेंज कर सकते हैं। जिस जिस एरिया में जब से कम मेरिट लिस्ट है फ्रेंड्स, आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। इसकी जो बहुत ही कम डेट है, बहुत ही जल्दी से आपको ये करना होगा फ्रेंड्स। मैं जैसे जैसे बताता हूँ आप वैसे ही करते जाएं फ्रेंड्स। इस इस जो असिस्टेंट लोको पायलट की जो एक वैकेंसीज हैं फ्रेंड्स, इसमें 30 नंबर वालों की भी अब की बार भर्ती हो रही है। तो रेलवे ने इनकी जो वैकेंसी हैं वे भी बढ़ा दी हैं और ऐलान किया है कि सभी बेरोजगारों को रोजगार दिया जाएगा। जिसने भी ये असिस्टेंट लोको पायलट का टेस्ट दिया उन सभी को जॉब देने का दावा किया है फ्रेंड्स। तो मैं आपको लेके चलता हूँ। सबसे पहले आप फ्रेंड्स अपने जो फ़ोन के जो ब्राउज़र है, मेन ब्राउज़र है, उसको ओपन कर लीजिए फ्रेंड्स। आप कोई भी स्टेप वीडियो को स्किप न करके देखें, नहीं तो आप अच्छे से नहीं समझ पाएंगे फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पर अपने सर्च बॉक्स में आपको गूगल में सर्च कर लेना है RRB। आप जैसे ही RRB सेलेक्ट सर्च करोगे तो फ्रेंड्स आपको नीचे दिखाई देगा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड RRB चंडीगढ़ डॉट गवर्नमेंट। आप इस पर क्लिक कर दीजिए फ्रेंड्स। इसमें जो सब्जेक्ट है, जो सबसे पहली जो नोटिफिकेशन आई है वहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए फ्रेंड्स। इसमें आपको ये 21 अक्टूबर 2018 से पहले पहले आपको ये फिलअप करना होगा। इसमें आप दोनों ये ऐसे आई एक्सेप्ट दैट को ओके कर दीजिए और आप अपने रजिस्ट्रेशन आईडी फिलअप करके आप इसमें लॉगिन कर दीजिए फ्रेंड्स। तो मैं अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी फिलअप कर देता हूँ। रजिस्ट्रेशन आईडी फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिलअप करनी होगी। सबसे पहले आपको अपना डेट ऑफ बर्थ का डे सिलेक्ट करना होगा, फिर मंथ सिलेक्ट करना होगा और फिर इसके बाद आपको अपना ईयर सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद आपको एक सिक्योरिटी कोड दिया जाएगा, वो सिक्योरिटी कोड आप इसमें जो बॉक्स दिया गया है उसमें आप फिलअप कर दीजिए फ्रेंड्स। और जैसे आप सबमिट करोगे तो फ्रेंड्स आपके पास ये RRB के जो ये नेम आएंगे, जोन के नेम है अहमदाबाद, पटना, रांची। आप इसमें अपनी वैकेंसीज देख लें किस में ज़्यादा वैकेंसी है। तो मेरे को लगा कि फ्रेंड्स गुवाहाटी में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है और इसकी जो मेरिट लिस्ट भी है वो कम आएगी। फिर आप ये सिक्योरिटी कोड फिलअप करके आप सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए फ्रेंड्स। इसके बाद आपको गुवाहाटी के जो जोन है जो वे आपको मिल जाएंगे। इसमें आपको प्रायोरिटी देनी होगी कि आप पहले कौन सी जोन में, आप गुवाहाटी की कौन सी जोन में आप जाना चाहते हैं फ्रेंड्स। तो मैं इसमें पहले 1 नंबर और दूसरे वाले को 2 नंबर में इसको जो प्रायोरिटी दे देता हूँ और इसको सबमिट कर देता हूँ फ्रेंड्स। सबमिट करने के बाद आपको इसमें एक डिक्लेरेशन भी देना होगा, आई हेयर बाय डिक्लेयर दैट दिस चेंज द प्रायोरिटी आफ्टर कंफर्मेशन। इसमें आपको ओके करना होगा फ्रेंड्स। ओके करने के बाद ही आप आगे जा सकते हैं। ये एक मैसेज आ रहा है तो मैंने इसको ओके नहीं किया। अभी मैं आपको ये मैसेज पढ़ा देता हूँ। ये जो बॉक्स दिया हुआ है कंफर्मेशन के आगे, इसमें आपको टिक कर देना फ्रेंड्स और इसके बाद आपको कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स आपसे एग्ज़ाम ट्रेड डिटेल्स पूछेगा, आपने किस ट्रेड में एग्ज़ाम मतलब देना है, इलेक्ट्रीशियन में या मैथ या फिजिक्स में। तो मैंने फिजिक्स एंड मैथ को सिलेक्ट कर दिया और अपना सिक्योरिटी पासवर्ड भर के इसको सबमिट कर देता हूँ फ्रेंड्स। जैसे आप सबमिट में क्लिक करेंगे, ये आपसे आपके जो बैंक अकाउंट की कंफर्मेशन है वे पूछेंगे कि आपका जो बैंक अकाउंट जो फॉर्म फिलअप करते टाइम आपने जो बैंक अकाउंट नंबर दिया था या आप वही रखना चाहते हैं या आप उसको बदलना चाहते हैं फ्रेंड्स। तो यह मेरा बैंक अकाउंट नंबर है, तो इसमें मैं कोई चेंजमेंट नहीं करना चाहता हूँ। मैं इसको ऐसे के ऐसा ही
मैं बिना मॉडिफाइड किए हुए इसको कन्फर्म कर देता हूँ फ्रेंड्स। कन्फर्म करने के बाद फ्रेंड्स ये एक ऐसा प्रिंट निकालने के लिए देंगे। आप इसको सेव कर लीजिए कहीं भी, या फिर इसका प्रिंट निकाल कर अपने पास रख लीजिए फ्रेंड्स। तो आपको इसमें वही जोन आपको सिलेक्ट कर आरआरबी जोन वही सिलेक्ट करनी है जिसमें वैकेंसी ज़्यादा हो और जहाँ की पिछले ईयर जहाँ की जो मेरिट लिस्ट है वो कम आई हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाले आइकन पर भी क्लिक कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए गवर्नमेंट वैकेंसी से रिलेटेड न्यूज़ लाता रहता हूँ फ्रेंड्स। थैंक यू।